थोड़े समय पहले राजस्थान और एमपी में एक बच्चे की मौत हुई है कफ सिरप के पीने से। भारत सरकार ने दिसंबर 2023 से जो ये सॉल्ट मैंने दिखा रखे हैं ये बैन कर रखे हैं। देखिए, आप कभी केमिस्ट से एक कफ सिरप ले तो ये सॉल्ट ज़रूर देख लें। और सबसे बेस्ट तो ये रहेगा कि आप डॉक्टर की परामर्श से ही कोई भी कफ सिरप या मेडिसिन ले, केमिस्ट से सीधा ना खरीदें, तो आपको ये जान को खतरा हो सकता है।